हेलो फ्रेंड्स, AmStark स्टूडियोज़ में आपका स्वागत है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि आजकल के फ़ोन में रिंगटोन्स तो होते हैं बट इतना अच्छा नहीं होता है, मतलब कूल सा नहीं होता है ताकि अच्छा सा रख पाएँ। हम लोग क्या करते हैं, रिंगटोन ढूँढते हैं, इधर-उधर वेबसाइट्स में जाते हैं, अच्छा लगा तो डाउनलोड करते हैं। फ़िक्र की कोई बात नहीं, आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ टॉप 10 रिंगटोन्स जो आप लोगों को पसंद है तो आप लोग आराम से सेट कर सकते हैं। और मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर आपको अच्छा लगे तो उसके हिसाब से आप लोग डाउनलोड कीजिएगा। चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं वीडियो की तरफ। फ्राइडे, जरा इंट्रो लगा दो। Sure, sir.